जिंदगी एक सफर। सूरज भाई और उसके 3 साथी जा रहे हैं भाई घूमने। कल क्या हो अब होगा आस्था भाइयों के साथ। आगे आगे लो भाई खाई में घुसेड़ दी। तीनों एडमिट भाई। साले अब देखना भाई क्या कहेंगे। अचानक से स्कूटी क्यों मोड़ दिया? अरे भाई बिल्ली रास्ता काट दी थी, अगर स्कूटी नहीं मोड़ती और हम लोग के साथ कुछ हादसा हो जाता तो हादसा हो जाता। तीनों का इलाज हो गया और फिर कह रहे हैं हादसा हो जाता।